औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोधी बर्ड्स की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, आप ये देख रहे हैं लुटीनों की प्रोग्रेस मैंने आपको दिखाई थी और उसमें दिखाया था कि माशाल्लाह किस तरह से चिकन निकले हुए हैं। और जिन इलाकों में धूप है तो वो तो ठीक है, इस तरह से रख लें जैसा कि मैंने आपको दिखाया हुआ है कि वो धूप में मैंने चिक्स को रखा है। और रोज़ाना तकरीबन आधा घंटा 1 घंटा आप धूप में रख लें, उससे आपके बर्ड्स भी महफूज रहते हैं और ये उनके परों में शाइनिंग भी अच्छी आती है और उनके लिए बेहतर है। और जिन इलाकों में धूप नहीं है वो इस टाइप का हीटर तैयार कर लें, माशाल्लाह आपके बर्ड्स मुतमईन रहेंगे। और ये आप ये देख लें। इस वीडियो को लाइक करें, लोधी बर्ड्स को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें कि आपको आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। ये जितने उस कॉलोनी में से, कॉलोनी नंबर 1 में से जो चिक आए थे उनको पहले मैंने धूप में रखा था और शाम के वक्त इनको आप ये देख लें, इनके लिए बाकायदा एक सिस्टम हमने तैयार किया हुआ है। ये बर्ड्स उसमें रहते हैं। इससे क्या है कि इनको सर्दी नहीं लगती और किसी भी किस्म की इनमें ठंड की वजह से बीमारी लाहक नहीं होती। ये जब आप मेथड बना लेंगे तो आपके बर्ड्स महफूज रहेंगे। सिस्टम पहले बना कर दिखा चुका हूँ। एक बार जहन में रख लिएगा कि जावा या डव वो तो लकड़ी को नहीं काटते, मगर ये चूँकि लुटीनो, लवबर्ड या फिशर, इनके अगर बच्चे भी होंगे तो ये लकड़ी को काट लेते हैं। लिहाजा ये देख लें कि ये तमाम इसकी पलाई हमने बाहर से लगाई हुई है, अंदर ये जाली लगी हुई है। इससे क्या है कि ये उस लकड़ी को कुतर नहीं सकते। ये आपके सामने तमाम मैंने व्यू दिखा दिए हैं और ये आप देख लें, इस मेथड के ऊपर मैं पहले भी बनाकर आपको दिखा चुका हूँ वीडियो। ये आप एक शेड लगा लीजिएगा ऊपर जाली के ऊपर और उसके अंदर गोल्डन कलर का आप एक एलईडी बल्ब या सेवर ऐसा लगा लें ताकि हीट नीचे पहुँच सके। आप ये देख लें, माशाल्लाह ये तमाम बच्चे पुरसुकून हालत में बैठे हुए हैं इस पर। दूसरा ये आप स्टिक को देख लें, इसका हमने थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए ये किया। ये आप ये देख लें, ये सरिया लगा हुआ है, ये आपके सामने नज़र आ रहा है 2 सूत का। अब ये सरिया भी ज़्यादा बेहतर नहीं रहता तो इसके ऊपर हमने ये किया, ये जो बारीक पाइप आता है गैस के लिए वो हमने इसके ऊपर चढ़ा दिए हैं। उससे ये गया, इसका लुक भी अच्छा आ गया है और ये बर्ड्स के लिए माशाल्लाह बेहतर भी है। ये तमाम इस तरह से लगी हुई हैं और ये बर्ड्स उस वक्त तक इसमें रहेंगे जब तक कि माशाल्लाह ये यंग नहीं हो जाते। और तरीक़ाकार हमारा यही होता है कि जब ये बर्ड्स माशाल्लाह बड़े हो जाएंगे, मेल फीमेल कंफर्म हो जाएगा, इसके बाद ये हम आपके सामने फॉर सेल के लिए पेश कर देते हैं। और एक बात और ध्यान में रखिएगा, इस तरह की ब्रीड अगर आपको भी चाहिए तो लोधी बर्ड्स चैनल में मैं तमाम टिप्स शो कर चुका हूँ। उसमें आप देख लें, इनकी मिक्स ड्राई फीड भी है, ब्रीडिंग का फार्मूला जो दिया जाता है वो भी मौजूद है। वो तमाम चीज़ें आप आज कर लें, इंशाल्लाह ताला आपको भी इस तरह की ब्रीड मिलेगी। दूसरी बात आपसे ये कहना है कि जब भी आप इस टाइप के ब्रीड देखें या ब्रीड बॉक्स देखें किसी का भी, तो व्यूअर्स बासित मुसलमान होने के नाते आप पर फ़र्ज बनता है कि आप एक मरतबा माशाल्लाह ज़रूर कह दिया करें। तो व्यूअर्स, इसी के साथ इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।